अरे धर्मपाल, मुझे एक घर दिला दे यार, मुझे एक घर खरीदना है। अरे फूफा तुझे खरीदने की क्या जरूरत है, मेरे पास घर हैगा। अरे अच्छे धर्मपाल, तेरे पास भी घर है तो यार तूने कैसी बात कर दी। तो ठीक है, तो अपना घर दे दे यार। अरे फूफा एक बात है, पर मेरे पास एक रामबत्ती रह तुझे अपने पास रखनी पड़ेगी। अरे धर्मपाल, तूने क्या बात कर दी यार। तो रखने की बात कर रहा, मैं तो उसे घर वाली बना लूंगा। पापा ऐसी ना कहते मुझे। अच्छा फूफा ठीक है, तो फिर डन। तो लो इस खुशी में मेरी तरफ से एक पैक। ले तो धर्मपाल, ये रे बैनामे के कागज, तो इसमें करते साइन। ठीक है फूफा, तो मेरे अकाउंट में पैसे डाल दे। अब घर तेरे नाम।